गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू पार्ट्स इंटरनेशनल स्कूल। आज हम एक्सरसाइज 3.4 के क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर 3.3 तक स्टार्ट किया, 3.3 का 3.4 के क्वेश्चन नंबर 4 तक किया, आज अपन क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। उससे पहले अपन ने जो कल फॉर्मूले लिखे थे वो फिर से लिख देते हैं कि इफ sin x = sin y then x = n pi प्लस माइनस 1 की पावर n इनटू y, ये हो गया पहला। दूसरा इफ इधर है n बिलोंग्स टू z, दूसरा है इफ cos x = cos y then x = 2n pi प्लस माइनस y, n बिलोंग्स टू z। तीसरा है इफ tan x equals to tan y then x is equals to n pi plus y, n belongs to z। चौथा है if sin x is equals to 0 then x is equals to n pi। पांचवा है if cos x is equals to 0 then x is equals to 2n plus minus 1 into pi by 2। नेक्स्ट है अपने पास इफ tan x इज इक्वल्स टू 0 देन x इज इक्वल्स टू n pi। ये अपने पास कुछ फॉर्मूले इनकी है जब हम क्वेश्चन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है cos 4x इक्वल्स टू cos 2x। तो अपन cos 2x कैसे ले आते हैं, तो cos 4x minus cos 2x इसमें फॉर्मूला लगाएंगे cos x minus cos y, तो cos x minus cos y is equals to minus 2 sin x plus y by 2 sin x plus y by 2, ये वाला फॉर्मूला इसके अंदर अप्लाई होगा। तो अपने पास क्या आ जाएगा यहाँ पे minus 2 sin x plus y by 2 sin x minus y by 2 is equal to 0, minus 2 0 पे चला गया, तो sin 4 plus 2 6x, 6x upon 2 हो जाएगा 3x, 4x minus 2x, 2x, 2x upon 2 हो जाएगा x, तो either this equals to 0 or this equals to 0, तो sin x sin 3x equals to 0 और sin x equals to 0। तो देखो अगर अपने पास sin x equals to 0 हो जाता है, x equals to 0 होता है n pi, यहां पे x की जगह कौन है 3x और यहां पे x equals to 0, x equals to n pi by 3 और x equals to n pi। ये हो गए अपने पास दोनों आंसर। सिक्स्थ क्वेश्चन, इसमें लिख दो आगे n belongs to z। हां नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास cos 3x plus cos x minus cos 2x, cos 3x plus cos x minus cos 2x is equals to 0। हां वापस हम यहां पे क्या लगाएंगे, cos x plus cos y का फार्मूला, cos x plus cos y is equals to 2 cos x plus y by 2 cos x minus y by 2, ये वाला फॉर्मूला यहां पे हमने अप्लाई किया, तो अपने पास क्या आ जाएगा 2 cos x plus y by 2 cos x minus y by 2 minus cos 2x, ये हो जाएगा 2 cos 3 plus 4, 4 upon 2, 2 cos x minus cos 2x, दोनों में से common क्या है, cos 2x common आ रहा है, तो पीछे क्या रहेगा 2 cos x minus 1 is equal to 0, या तो ये 0 है या ये 0, तो cos 2x is equal to 0 और 2 cos x minus 1 is equal to 0।
cos x = 0 होता है तो अपने पास क्या फार्मूला था 2n plus minus 1 pi by 2 तो 2x is equals to 2n plus minus 1 pi by 2 x is equals to क्या हो जाएगा 2n plus minus 1 pi by 4 अब इस पर cos x 2 cos x is equals to 1 cos x is equals to 1 by 2 अब cos में 1 by 2 कहां पे आता है अपने पास cos x is equals to cos pi by 3 तो x is equals to pi by 3 तो अपने पास जनरल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा cos के लिए क्या होता है 2n pi plus minus y x is equals to 2n pi plus minus pi by 3 n belongs to z और दूसरा क्या था x is equals to 2n plus minus 1 by n belongs to z here about इस तरीके से अपन ने इसके इक्वेशन लिखा नेक्स्ट क्वेश्चन 7 7th क्वेश्चन है अपने पास sin 2x plus cos x = 0 sin 2x का फार्मूला क्या होता है 2 sin x cos x plus cos x = 0 दोनों में से कॉमन आ गया cos x तो पीछे रह गया 2 sin x plus 1 = 0 either cos x is equals to 0 या 2 sin x plus 1 is equals to 0 cos x is equals to 0 तो अपने पास x is equals to क्या जाएगा 2n plus minus 1 pi by 2 n belongs to that इसमें क्या करते हैं sin x is equals to minus 1 pi 2 तो sin x is equals to sin pi plus pi by 6 क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है तो साइन x is equals to sin 7 pi by 6 x is equals to क्या है n pi plus minus 1 की पावर n 7 pi by 6 n belongs to z यहां पे लिख देते हैं x बराबर 2n plus minus 1 pi by 2 n belongs to नेक्स्ट क्वेश्चन 8 8th क्वेश्चन है अपने पास sec square 2x बराबर 1 minus tan 2x sec square 2x बराबर 1 minus tan 2x तो देखो अपने पास क्या आ गया sec square x क्या होता है 1 plus tan square x तो यहां पे क्या लिखेंगे 1 plus tan square 2x equals to 1 minus tan 2x 1 से 1 कैंसिल हो गया tan 2x इधर जाएगा तो tan square 2x plus tan 2x is equal to 0 दोनों में से tan 2x common आ गया तो पीछे रह गया tan 2x plus 1 is equal to 0 अब या तो tan 2x is equal to 0 है या tan 2x plus 1 is equal to 0 अगर tan x equal to 0 होता है x equal to n pi तो यहां पे क्या आ जाएगा 2x is equal to n pi So x is equal to n pi by 2 n belongs to z tan 2x is equal to minus 1 tan second quadrant में क्या होता है negative होता है तो यहाँ पे आ जाएगा tan pi minus pi by 4 तो tan 2x is equal to tan 3 pi by 4 तो 2x is equal to n pi plus 3 pi by 4 x is equal to n pi by 2 plus d pi by 8 n belongs to z next question 9 sin x plus sin 3x plus sin 5x हाँ तो
ये है हमारे पास। तो अपन इसमें थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, क्या हो जाएगा साइन फाइव एक्स प्लस साइन एक्स प्लस साइन थ्री। अब यहाँ पे कौन सा लेंगे, साइन एक्स प्लस साइन वाई इज इक्वल टू साइन एक्स प्लस वाई बाई टू कॉस एक्स माइनस वाई बाई। ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर अपन अप्लाई करेंगे। तो अपने पास एक्स की वैल्यू है 5x और y की वैल्यू x, तो क्या हो जाएगा अपने पास 2 sin 5x plus x upon 2 cos 5x minus x upon 2 plus sin 3x is equal to 0. 2 sin 5 plus 1 6x upon 2 3x cos 5 minus 1 4 upon 2 2x, दोनों में से sin 3x कॉमन आ गया, तो पीछे रह गया 2 cos 2x plus 1। तो या तो sin 3x बराबर 0 है, तो sin 3x बराबर 0 है, तो 3x बराबर क्या हो जाएगा n pi। तो यहां पे आ जाएगा 3x is equals to n pi, so x is equals to n pi by 3, n belongs to n. Yeah, 2 cos 2x plus 1 is equals to 0, cos 2x is equals to minus 1 by 2, cos 2x is equals to cos pi minus pi by 3, cos 2x is equals to cos 3 pi by 4. So 2x के लिए कौन सा है, मतलब cos x equals to 2n pi, 2x is equals to 2n pi plus minus 3 pi by 4, x is equals to n pi plus minus 3 pi by 8, n belongs to 3. इस तरीके से अपनी ये एक्सरसाइज आज कंप्लीट। क्लियर है बात, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस को जो सॉल्व करके इसकी जो जनरल वैल्यू है वो इस तरीके से अपन यहां पे फाइंड। क्लियर है बात, ओके स्टूडेंट्स।